बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गाइस, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। और ज़बरदस्त ब्लॉग देखें। आज आपको काफ़ी अर्से बाद बना रहा हूँ। थोड़ा सा सेटिंग की थी, व्हाट हैपन, कोई बात नहीं, इट्स ओके। ये देखें, ये हमने जो बनाया था मुर्गियों के लिए, ये चेक करें आप। अब यहाँ पे थोड़ी सी सेटिंग की है। जो पहले यहाँ पे यहाँ पे हमने गार्डन बना दिया, जो दूसरी चीज़ें उस तरफ कर दी हैं। तो ये है कि इस चीज़ को साफ़ रखना पड़ता है। मुर्गियाँ अंडे शंडे देती हैं, सर्दियों में भी गर्मियों में मज़ा आता है। देसी अंडे घर की खुराक। ये देखें, ये वाला हमने सारा खाली कर दिया। यहाँ पे पहले सब्ज़ियाँ थी, सब्ज़ियाँ अब यहाँ से हमने हटा दी हैं। इसको सारा लॉन बना दिया है और सब्ज़ियाँ हमने कर दी हैं इधर, और इधर फैंसी सी लगा दी है ताकि हन इधर ना आए। इनको छोड़ देते हैं, आ जाती हैं, चली जाती हैं। ये देखें, हाउस इट गाइस, लुक। Thank you guys. Keep in touch for more videos. Allah Hafiz.